नमस्कार मित्रों मेरा नाम है और आज हम इस जगह पर आ गई है अवावरी है लेकिन चलेगा पिछले एपिसोड आप में आपने देखा होगा कि हमारा कैमरामैन सांप से डर गया था लेकिन आ... हाँ मतलब मैं भी थोड़ा बहुत डर गया था लेकिन इस बार साप है कि उसका बाप है लेकिन हम डरने वाले नहीं है क्योंकि हमारे खून में ही साप का जहर आटा मारता है हम वो डुप्लीकेट बियर ना अपना उसके साथ थोड़ी बातों कर लेते हैं और वो कुछ कहना चाहता है वो आप सुन लो राम राम भाई हो मांगू गाँगु मेरे काल ना जाड़ा थे કાલ કાલ રાતે રાતે ઊંઘી પણ નથી અને મારે વાર એટલે મને એમ કે કાલે કઈ રખડવા જવું નથી એટલે પછી મેં મારા ભાઈ બંને મોકલ્યો છે અને એ પણ જેવો તેવો નથી તમને એની સાથે પણ મજા જ આવશે તો ચાલો અમારે એકવાર ફરીવાર ફરી જવું પડશે અને મારા ભાઈ બંને શાંતિ સાંભળજો અને મજા કરજો तो दो के जब मैं छोटा बच्चा था तो मैं शेर का मुंह मरोड़ देता था हाथी का दांत तोड़ देता था और बल्दा होता है ना बड़दा उसको मैं घा कर देता था लेकिन फिर वो रमकड़े वाला बहुत मारता था क्रिकेट बेर अगेस्ट की आपने बात है तो सुनी होगी कि उसको झाड़ा हो गया लेकिन झाड़ा ही होगा ना साले को विशी पड़का जो भी दिखा सब कच्चा कच्चा उपड़ जाता है फिर उसको कबज्जात हो गया तो मैंने वही उसको कायम चूर्ण की बोतल दी तो कायम चूर्ण की बोतल पूरी खत्म कर गया फिर उसको जाड़ा हो गया तो मैंने वही कह दिया कि डोफा जेवा आँखें आँखें नहीं खानी थी उसमें से एक चमची लेनी थी यहाँ पर मित्रों हमको ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि यहाँ पर हमको डगले ने पगले खतरा मिल सकता है और पग में भी बहुत ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि पग जो मस्कोड़ा ही जाता है तो फिर हड़दर सौंपड़नी पड़ती है इसलिए यहाँ पर बहुत ध्यान रखना पड़ता है और मैं इसीलिए ही आपको कहता हूँ कि हमेशा सावधान रहे और सतर्क रहे तो मित्रों इस जंगल में आए हुए हमको काफ़ी देर हो गई है तो हमारा गला सूख गया है इसलिए हमको अभी पानी की व्यवस्था तो करनी पड़ेगी तो मैंने वो के जी एफ मूवी में देखा था कि ज़मीन के नीचे से सोना निकलता है तो अभी हम खोदने बैठेंगे तो पानी तो निकलेगा ही तो चलिए खोदना शुरू करते दे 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 के हम के। तो मित्रों हमारी सफलता अब आ गई है और अब हम पानी हमको निकल गया है तो हमारा गला जो सूख गया था तो उसको हम थोड़ा जल अर्पण करते हैं तो चलिए तो अब हमारा गला बीना हो गया है तो अब हमको शाम तक वाधा तो नहीं आएगा लेकिन देखते हैं आगे आगे क्या होता है तो चलिए तो हम जेम जेम आगड़ बढ़ते जा रहे हैं एम एम सूरज डूबता जाता है तो अभी हमको सोने की व्यवस्था तो करनी पड़ेगी तो अच्छी ढूंढ दुन, जगह ढूंढनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ पर विसी पड़का का तो डर नहीं है लेकिन साले मसरा बहुत आते हैं वो अगर काट जाए ना तो टिमड़ा मोटा मोटा कर देते और दो दिन कमजोर आती है बहुत कमजोर आती है इसलिए चलिए हम अच्छी जगह ढूंढते दस साल से मुझे ऐसे खतरनाक जगह पर बेचते हैं लेकिन न टू का जैसे मेरी भी बगैर वहीं की वहीं है मन तो करता है कि बॉस को उगाड़ के शेर के मुंह में दे आऊ लेकिन फिर मुझे शेर पर दया आ जाती मित्रों यहाँ पर हम अभी तो सो जाते हैं क्योंकि सब जगह ऐसी ही है और यहाँ पर सो जाते हैं सुबह होगा वो देखा जाएगा और मैं आपके सामान्य ज्ञान के लिए बता दूँ कि रात को हॉरन मूवी ना देखे क्योंकि हॉरन मूवी देखने से रात को सपने में भूत आता है और फिर पथारी भी पीनी हो सकती है इसलिए ना देखे देख सकते हो कि हमारी सुबह पड़ गई है लेकिन आपको लग रहा होगा कि बपर पड़ गई है लेकिन आपको जानकारी के लिए बता दूँ कि हमारी सुबह बपर को ही पड़ती है तो हमको भूख नहीं लगी है क्योंकि अखबार में हमने सीम डाड़िया खाया था इसलिए पूरा दिन चला जाएगा लेकिन देखते आगे आगे क्या होता है हमको तो पता नहीं इस जंगल में हमने आधा दिन काट लिया है तो अभी तो हमको बाहर निकलना पड़ेगा तो वो डुप्लीकेट बियर गिल्स को तो हेलीकॉप्टर लेने आता था लेकिन हमारी तो किस को पड़ी नहीं है हमको तो जाते ही निकलना पड़ता है इस एरिया में हमने दो तीन बार शेर की दहाड़ सुनी है तो हमको चौकन्ना रह कर आगे बढ़ना होगा वैसे शेर से मैं डरता बरता नहीं हूँ लेकिन शेर मुझे देखकर डर जाए वो मुझे पसंद नहीं मैं शेर की काफ़ी इज्जत करता हूँ तो हम धीरे धीरे आगे बढ़ते शेर की दहाड़ इस साइड से सुनी मतलब इस साइड शेर नहीं होगा एटले हम इस साइड जाते हमारे लिए ये जगह सेफ है तो चलिए धीरे धीरे चलते मित्रों मैं काफी खुश हूँ हम इस जंगल से बाहर निकलने ही वाले हैं